हाय गाइस, आई एम गौरव सरदार एंड वेलकम टू माय चैनल क्लास ऑफ कॉमर्स। आज ये वीडियो स्पेशली प्रीति वर्मा के लिए बनाया गया है क्योंकि उन्हें इस टॉपिक पे जो है थोड़ा सा डाउट है, तो उसको हम क्लियर करने के लिए आज ये वीडियो बनाए हैं। आपका स्वागत है क्लियरिंग डाउट्स पार्ट 4 में, मतलब सेशन 4 में, जहां हम डिस्कस करेंगे बिजनेस स्टडीज का फर्स्ट चैप्टर का एक टॉपिक, बिजनेस एज एन इकोनॉमिक एक्टिविटी। तो हम जब ये डिस्कस कर रहे थे तब मैंने ये डिस्कस किया था, पर नोट्स वहाँ पे मैंने इतना बड़ा करके लिखा नहीं था क्योंकि ये नोट्स समझाते समझाते ही 10 मिनट निकल जाएगा, इसलिए मैंने उसको छोटा करने के लिए जो है नोट्स ऐसे लिखे नहीं थे, जस्ट ऐसे एक्सप्लेन कर दिए थे। तो अभी जब उनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा है तो मैं ये सेपरेट वीडियो जो है डाउट क्लियर करने के लिए बनाया हूँ, जहाँ पे फुल नोट्स देकर हम समझाएंगे। तो बिजनेस एज एन इकोनॉमिक एक्टिविटी क्या कहता है? बिजनेस जो है एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है। इकोनॉमिक एक्टिविटी मतलब जहां पर भी मनी अर्निंग होगा, अर्निंग अ प्रॉफिट, अर्निंग अ मनी, क्रिएशन ऑफ वेल्थ, मतलब पैसा बनाना, पैसा कमाना, अपना शोहरत बढ़ाना, वो जहां पर ही होगा वो होगा इकोनॉमिक एक्टिविटी। जैसे कि इकोनॉमिक एक्टिविटी का डेफिनेशन ही होता है, ठीक है। तो वहां पे हम ये 3 पॉइंट है हमारे पास कि प्रॉफिट मोटिव, क्रिएशन ऑफ यूटिलिटीज एंड एक्सचेंज ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज। तो ये जो 3 की पॉइंट्स है उसके द्वारा जो है हम प्रूव करेंगे कि बिजनेस एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है। शुरू करते हैं पहले पॉइंट के साथ, जो है प्रॉफिट मोटिव। तो बिजनेस का हमेशा क्या मोटिव रहता है? प्रॉफिट अर्न करना। तो एक्सप्लेनेशन देखते हैं। द मेन मोटिव ऑफ एवरी बिजनेस एक्टिविटी, बिजनेस एक्टिविटी का मेन मोटिव क्या होता है? इज टू अर्न प्रॉफिट। एकदम ठीक, प्रॉफिट अर्न करना है इन द फॉर्म ऑफ प्रॉफिट, ठीक है। प्रॉफिट के वजह से फॉर्म से इसको हम कर सकते हैं, प्रॉफिट प्रॉफिट दो जगह आ जाएगा, इसलिए हम इसको कर सकते हैं अर्न मनी, ठीक है। अर्न मनी इन द फॉर्म ऑफ प्रॉफिट एंड एनी एक्टिविटी, कोई भी एक्टिविटी जो बिजनेस एक्टिविटी होना चाहिए, which results in earning money and creation of wealth। जब वेल्थ क्रिएट होगा और मनी अर्न होगा, उसका मेन मोटिव होता है, किसका मेन मोटिव? बिजनेस का मेन मोटिव होता है। इज कंसिडर्ड एज एन इकोनॉमिक एक्टिविटी। तो ये होता है इकोनॉमिक एक्टिविटी जिसका मेन मोटिव होता है क्रिएशन ऑफ वेल्थ, अर्निंग ऑफ प्रॉफिट या अर्न मनी, ठीक है। दस बिजनेस एक्टिविटीज एम्स एट अर्निंग प्रॉफिट एंड क्रिएशन ऑफ वेल्थ। तो ये जो मेन दो पॉइंट है यहाँ पे, अर्निंग प्रॉफिट एंड क्रिएशन ऑफ वेल्थ, इसका मतलब ही होता है ये इकोनॉमिक एक्टिविटी है। तो हम नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं, जो है क्रिएशन ऑफ यूटिलिटीज। बिजनेस एक्टिविटीज जो है क्या करता है? बिजनेसमैन जो है डिफरेंट यूटिलिटीज को क्रिएट करता है, मतलब बहुत सारी चीजों को क्या करता है? वो यूज करता है। तो बेसिकली 3 चीजों को यूज करता है जो यहाँ पे कह रहे हैं, बिजनेस एक्टिविटीज रिजल्ट्स इन क्रिएशन ऑफ यूटिलिटीज, ठीक है। यूटिलिटीज होता है यानी कि यूज करना। जनरली बिजनेसमैन क्रिएट्स 3 टाइप्स ऑफ यूटिलिटीज। 3 टाइप्स की यूटिलिटीज होते हैं, जो फॉर्म यूटिलिटी, टाइम यूटिलिटी, प्लेस यूटिलिटी। तो पहला है फॉर्म यूटिलिटी। इसका मतलब है इट रेफर्स टू द चेंज ऑफ रॉ मटेरियल इनटू फिनिश गुड्स। बेसिकली बिजनेसमैन क्या करते हैं? बिजनेस एक्टिविटीज कैसे कंडक्ट होता है? प्रोडक्शन से होता है। तो प्रोडक्शन में क्या होता है? रॉ मटेरियल क्या होता है? उसको कन्वर्ट किया जाता है फिनिश गुड्स में। फिनिश गुड्स में क्यों? क्योंकि उसको यूजफुल बनाने के लिए। रॉ मटेरियल तो कोई कंज्यूम कर नहीं सकता, यूजफुल होगा कब? जब ये फिनिश गुड्स होगा। तो ये है फॉर्म यूटिलिटी, फॉर्म को चेंज कर रहे हैं। फिर है टाइम यूटिलिटी। टाइम यूटिलिटी क्या है? गुड्स आर नॉट कंज्यूम इमीडिएटली व्हेन दे आर प्रोड्यूस्ड। तो गुड्स जब बनाया जाता है तभी जो है उसका कंजम्पशन नहीं होता है। जनरली देयर इज अ गैप, टाइम गैप बिटवीन प्रोडक्शन एंड कंजम्पशन। प्रोडक्शन का भी हो रहा है, कंजम्पशन दूसरे टाइम हो रहा है। कैसे? इसका एग्जांपल, बेस्ट एग्जांपल है व्हीट एंड राइस। व्हीट एंड राइस ईयर में कुछ पर्टिकुलर पीरियड में जो है उसका प्रोडक्शन होता है, पर उसका कंजम्पशन जो है थ्रू आउट द ईयर होता है। और उसी जगह जो है एसी का प्रोडक्शन देखिए, थ्रू आउट द ईयर होता है, पर उसका कंजम्पशन सिर्फ समर में होता है। तो ये है टाइम यूटिलिटी का बेस्ट एग्जांपल। फिर हम आते हैं थर्ड और लास्ट, जो है प्लेस यूटिलिटी। प्लेस यूटिलिटी क्या है? गुड्स आर नॉट कंज्यूम एग्जैक्टली वेयर दे आर प्रोड्यूस। गुड्स जहां बन रहा है वहीं पर ही कंज्यूम नहीं हो रहा है, बहुत सारी जगह हो रहा है। तो जनरली गुड्स आर प्रोड्यूस एट वन प्लेस
एक जगह में बनाया जाता है बट डिस्ट्रीब्यूटेड इन ऑल कॉर्नर्स ऑफ द कंट्री, देश के हर एक कोने तक पहुंचाया जाता है गुड्स को। तो ये हुआ प्लेस यूटिलिटी। अब हम आते हैं थर्ड और लास्ट पॉइंट में, जो है एक्सचेंज ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज। तो यही जो है बेसिकली इकोनॉमिक एक्टिविटी होता है। डेफिनेशन कहता है इकोनॉमिक एक्टिविटीज एम्स एट अर्निंग प्रॉफिट बाय एक्सचेंज ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज। जब हम गुड्स एंड सर्विसेज को पैसों से एक्सचेंज करते हैं तभी जो है वो इकोनॉमिक एक्टिविटी कहलाता है। तो आई विश प्रीति वर्मा जो है उनका जो डाउट था वो विथ नोट्स क्लियर हो चुका है। अगर फिर भी मतलब इस एक्सप्लेनेशन के बाद भी अगर कहीं पे आपको डाउट होता है फिर मुझे मतलब बताइए, मुझे जानने दीजिए, फिर मैं जो है इसको और अलग तरीके से समझाने की कोशिश करूंगा। पर ये जो है मैंने नोट्स दिया, उसके साथ साथ छोटा छोटा एक्सप्लेनेशन जो है वो दिया एग्जाम्पल के साथ, तो इसको समझने की कोशिश कीजिए। अगर नहीं समझ पाते हैं तो लेट मी नो, आई विल ट्राई माई लेवल बेस्ट टू मेक यू अंडरस्टैंड। तो आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू। गौरव सरदार साइनिंग ऑफ।